हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो फाइनली अभी हम जैविक उद्यान में आ गए हैं अपने स्टूडेंट को लेके। तो ये देखिए हमारे पीछे है, क्या है ये देखिए। तो आपको यहाँ घूमना है, बहुत ही ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग जगह है, बहुत ही मज़ा आएगा, फ़न है। सो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ। आपको आज पूरा जैविक उद्यान और मांझी का जो पार्क है वो आपको दिखाएंगे। सो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ।